सर्दियाँ अभी सही से शुरू भी नहीं हुई हैं और यहाँ जहाँ देखो लोग बाग इतने परेशान हैं ज़ुकाम खांसी बुखार से। तो इसके लिए मैं यहाँ पे लेकर के आई हूँ काढ़ा, जिसके लिए मैंने लिया 1 मग पानी, उसमें डाला मैंने 1 बे लीफ, बहुत सारी तुलसी की पत्ती, फिर एक जो आता है दालचीनी वो डाला मैंने, फिर क्रश करके काली मिर्च, कार्डेमम और लौंग डाला मैंने और थोड़ा-सा डाला इसमें 1 या 2 इंच के करीब मैंने ग्रेट करके डाला था इसमें अदरक। और फिर मैंने इसको गुड़ में बनाया था, एक्चुअली शक्कर में नहीं बनाया मैंने। तो इसको अच्छे से पकाना है हमें प्रॉपर्ली। उसके बाद जब तक ये खौल जाए उसके बाद हम इसको छान करके पिएँगे। गरम ही इसको पीते हैं हम लोग, तब हमारा जो ज़ुकाम बुखार जो है उसमें हमें राहत मिलती है। इवन गले की ख़राश को भी कुछ हद तक ये ठीक करता है अगर हम इसको रेगुलर लेते हैं।